मेरी मम्मी है, नाती के दुलार करें। सिपली बेटी के देखिए, मेरा बेटा के देखिए। इस दूस दो तो लोग सब गाइस देख रहे हैं कैसी लग रही है। इसका मुंह देखिए, डनिया की तरह लग रही है। गाइस गुड मॉर्निंग। तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस देख सकते हैं आज बहुत सारा काम है, उठ के हैं। तो आप सबको बतलाए थे कि आज खस्सी चढ़ाएंगे, जो मन्नत मांगे हैं। तो देखिए, तो दिखाएंगे आप सभी को। तो आप सब वीडियो में बने रहिए गाइस। तो देखिए मेरी बेटी नहाने के लिए तैयार, कपड़ा खोली है। इसका मुंह देखिए, डनिया की तरह लग रही है। गैस बहुत खराब है बच्ची, क्या करे गैस। तो हम मन्नत मांगे थे, एक खुशी दिए भगवान, एक खुशी छीन लिया है। तो चलिए कोई बात नहीं है, जो नसीब सही सलामत रहे। अब इस पर कोई आँच नहीं आएगा दोनों बच्चे के। तो बहुत दिन के बाद फिर ब्लॉग वीडियो बना रहे हैं। सब प्लीज जाएंगे, नहाएंगे, रेडी होंगे। कैमरा सही नहीं आ रहा है गैस। गैस देखिए हम यहाँ के आगे हैं, रेडी भी हो गए हैं। तो जा रहे हैं खस्सी चढ़ाने के लिए। तो गीत नाच हो रहे हैं। तो आप सभी को दिखाते हैं, मेरा बेटा बेटी रेडी हो गए हैं। देखिए जो जल्दी जल्दी में है इसके लिए दिखाते हैं। देखिए मेरी बेटी सिपली बेटी के देखिए, और मेरा बेटा के देखिए। इसके लिए हम मन्नत मांगे थे कि एक खुशी भगवान दे देगा। तो खुशी तो आया है, फिर गम में बदल गया। तो देखिए आप सबके आशीर्वाद से मेरा बेटा के खुश रहे। मेरी बेटी सब रेडी हो गए हैं जाने के लिए। अब थोड़ा देर में निकलेंगे। आप सभी को रास्ता में दिखाएंगे वहाँ के। मेरे मायके से मेरी मम्मी आ रही है, मेरे भाई आ रहे हैं। आप सभी को मिलवाएंगे, देखिएगा। तो आप सब वीडियो में बने रहिए, वीडियो के प्यार दुलार दीजिए। तो ये है मेरा बेटा, बोलो तो हाय दोस्तों। हाय दोस्तों, कैसे आप सब? कैसे आप? प्यार दुलार दीजिए हमको, मम्मी को। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब लाइक जरूर कीजिएगा। तो कैसे चढ़ाने के लिए मेरा बेटा पकड़ा हुआ है। मेरी मम्मी है, नाती के दुलार करें।